अमर सिंह चमकीले दे प्रसिद्ध गीत तलवार महकल की धरती हां दा रचेता ते जिसने अमर सिंह चमकीले दा नां धनी राम तो अमर सिंह चमकीला कीता ते जिस दे गीत पंजाब दे बेहद नामवर कलाकारां ने गाए जिन्हां च नुसरत फतेह अली खां सरदूल सिकंदर हंसराज हंस कुलदीप माणक मनमोहन वारस बीबा नरेंद्र कौर प्रकाश कौर आलम लाहौर अतुल्ला खान जनाब शौकत अली साहब गुलाम अली साहब रेशमा नूरजहां जगमोहन कौर वर्गियां ने गाए ते फिर भी वह गुमनाम ही रहा जिसने आपके अखीरी समय मानसिक संतुलन गवाउण करके अपने आप नूं अग भी लाई ते जो लोकां तों मंग मंग के शराब पींदा रहा ते बेहद गरीबी विच अपनी जून हंडाई। सारा नूं प्यार भरी सत श्री अकाल, मैं अवतार सिंह औलख, तुसीं देख रहे हो तख्त लाहौर। अज आपां गल करनी आ एक अजिहे गीतकार दी जिसने सैकड़े गीत लिखे ते गाए भी बेहद मकबूल गायकां ने, पर फिर भी वह गुमनाम ही रहा, गरीबी दे नाल पिड़दा रहा ते गरीबी दे विच ही मरिया। उस गीतकार दा नां है सनमुख सिंह आजाद, जो कि पंजाब पाकिस्तान 1931 नूं जम्मिया सी। सनमुख सिंह आजाद नूं बहुत घट पंजाबी जानते ने, पर किते ना किते उसके गीत जरूर सुने होणगे। सनमुख सिंह आजाद बारे दो लेख ने जिन्हां दा अज मैं तुहाडे अगे जिक्र कर रहा, एक लेख स्वर्ण सिंह टहणा ते दूसरा लेख शमशेर सिंह सोई होणा दा है। पहला ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਸੋਈ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਲੇਖ ਸਾਂਝਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਉਹ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਬੁੜੇਲ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤਹਿਤ ਸੰਸਾਰ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਗਾਇਕ ਚਮਕੀਲੇ ਦਾ ਨਾਂ ਧਨੀ ਰਾਮ ਤੋਂ ਅਮਰ ਸਿੰਘ ਚਮਕੀਲਾ ਰੱਖਿਆ ਸੀ। ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਸਟੇਜ ਸੈਕਟਰੀ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਸਨੇ ਚਮਕੀਲੇ ਨੂੰ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਸੀ ਤਾਂ ਚਮਕੀਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਧਨੀ ਰਾਮ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਇਸ 'ਤੇ ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਬੋਲੇ, ਲੈ ਅੱਜ ਤੋਂ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਅਮਰ ਸਿੰਘ ਚਮਕੀਲਾ ਰੱਖਿਆ ਅਤੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਮੁੰਡਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਮਹਾਨ ਗਾਇਕ ਹੋਵੇਗਾ ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਨਾਂ ਰਹਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆ ਤੱਕ ਚਮਕਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਜਨਮ ਪੱਛਮੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਕੈਲਮਪੁਰ ਅਤੇ ਪਿੰਡ ਰਾਜੜ ਵਿਖੇ 1931 ਵਿੱਚ ਚੌਧਰੀ ਇਮਾਮਦੀਨ ਕੁਸ਼ਤਾ ਦੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਗਿਆਨੀ ਪ੍ਰੇਮ ਸਿੰਘ ਗੌਰ ਦੇ ਘਰ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਸਨੇ ਇੱਕ ਦੋ ਜਮਾਤਾਂ ਹੀ ਪਾਸ ਕੀਤੀਆਂ, ਪਰ ਗੀਤ ਲਿਖਣ ਦੀ ਚੇਟਕ ਉਸਨੂੰ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਲੱਗ ਗਈ ਸੀ। ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਸਨੇ ਲਿਖੇ ਦੋ ਗੀਤ ਧੀਆਂ ਅਤੇ ਧਨ ਪਰਾਇਆ ਵੇ ਬਾਬਲ ਅਤੇ ਟਾਹਲੀਆਂ ਦੇ ਟਾਣ ਚੀਕਦੇ 1946 'ਚ ਆਈ ਫਿਲਮ ਧੀ ਰਾਣੀ ਵਿੱਚ ਨੂਰਜਹਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋਏ। ਉਦੋਂ ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਦੀ ਉਮਰ ਮਹਿਜ 15-16 ਸਾਲ ਦੀ ਸੀ। ਸਨਮੁਖ ਨੇ ਗੀਤਕਾਰੀ ਦੇ ਗੁਰ ਪਿੰਡ ਬੋਦਲ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਦੇ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਗੀਤਕਾਰ ਚਰਨ ਸਿੰਘ ਸਫਰੀ ਕੋਲੋਂ ਹਾਸਲ ਕੀਤੇ। ਲਿਖਣ ਦਾ ਸ਼ੌਂਕ ਅਤੇ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮਾਂ 'ਚ ਆਪਣੇ ਲਿਖੇ ਗੀਤ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਵਾਉਣ ਲਈ ਉਹ ਬੰਬਈ ਚਲਾ ਗਿਆ। ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਉਸਨੂੰ ਉੱਥੇ ਪੈਰ ਜਮਾਉਣ ਲਈ ਸਖ਼ਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਪਈ। ਉਹ ਇਕੱਲਾ ਗੀਤਕਾਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਗੋਂ ਉੱਚ ਕੋਟੀ ਦਾ ਭੰਗੜਾ ਮਾਸਟਰ, ਡਾਂਸ ਮਾਸਟਰ, ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਕਮੇਡੀਅਨ ਅਤੇ ਸਟੇਜ ਸੈਕਟਰੀ ਵੀ ਸੀ। ਉਸਨੇ ਅਨੇਕਾਂ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮਾਂ ਜਿਵੇਂ ਨਯਾ ਦੌਰ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਕੀ ਕਲੀ, ਲਾਟ ਸਾਹਿਬ, ਦੀਦਾਰ, ਫਰੇਬ, ਸ਼ਿਮਲਾ ਰੋਡ, ਮਸਤਾਨਾ, ਮਨੀਮ ਜੀ, ਪਾਗਲ, ਜੇ ਦੇਸ਼ ਹੈ ਵੀਰ ਜਵਾਨੋਂ ਕਾ, ਲਾਲ ਬੰਗਲਾ, ਮੋਰਨੀ, ਸ਼ੇਰਨੀ, ਫਰੇਬ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਜਹਾਜ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਗੀਤ ਲਿਖਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਡਾਂਸ ਅਤੇ ਕਮੇਡੀ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਵੀ ਵਿਖਾਏ। ਇਤਿਹਾਸ ਬਾਰੇ ਜਿੰਨੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਨੂੰ ਸੀ ਉਨੀ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਗੀਤਕਾਰ ਨੂੰ ਸੀ। ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਕਮੇਡੀਅਨ ਪ੍ਰਿਥੀਪਾਲ ਸਿੰਘ ਢੱਕਣ ਸਟੇਜ ਸੈਕਟਰੀ ਜੋ ਚਮਕੀਲੇ ਦਾ ਸੀ, ਨਾਲ ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਇਲਾਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਕਮੇਡੀ ਕਰਕੇ ਆਪਣੀ ਵੱਖਰੀ ਪਛਾਣ ਬਣਾਈ। ਇਹ ਜੋੜੀ ਮੱਖਣ ਢੱਕਣ ਦੀ ਜੋੜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਹੋਈ। B.S. ਪ੍ਰਵਾਨਾ, ਪ੍ਰਿਥੀਪਾਲ ਸਿੰਘ ਢੱਕਣ, ਚਮਨ ਲਾਲ ਸ਼ੁਗਲ ਅਤੇ ਕੇਦੀਪ ਜਗਮੋਹਨ ਵਾਂਗ ਸਨਮੁਖ ਸਿੰਘ ਆਜ਼ਾਦ ਨੇ ਵੀ ਕਮੇਡੀ ਰਾਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹਸਾਇਆ।
पंजाब के कई मशहूर कलाकार भी नाल उसने स्टेज सैकटरी की भूमिका निभाई। अमर सिंह चमकीले नाल ओ काफ़ी समा स्टेज सैकटरी रहा। चमकीले दे साजियां दसन मुताबक सनमुख सिंह आजाद वर्गा स्टेज सैकटरी इस दुनिया से फिर कदे नहीं आएगा। उसनू बहुते लोग मुखे शाह कादरी वजों भी जानते सन। उसने अपने ढिड ते मुखे शाह कादरी लिखवाया हुआ सी। सिर ते गोल टोपी हरा चोला पा के रखने वाला वह किसी दरगाह का साई लगता सी ते सारियां तो अलग पछाणिया जाता सी। जदों वह सिर ते गोल टोपी पा के घूमता सी लोग कहिंदे सन ये तो हिंदी फिल्मों का कमेडियन कादर खान लगता है। सनमुख सिंह आजाद के लिखे गीत हिंदी फिल्मों में आए ते पाकिस्तान के मशहूर कलाकारां ने भी गाए जो बहुत प्रसिद्ध हुए। इन्हां गीतां दे रिकॉर्ड होने नाल वह बॉलीवुड ते पाकिस्तान विच वी जाणिया पछाणिया गीतकार बन गया सी। अमर सिंह चमकीले दे मेले ते सन्मान शिव कुमार बटालवी यादगारी समागम भदौड़ विच शोमनी गीतकार अवार्ड 2007 विच फिरोदीन शर्फ अवार्ड ते बहुत सारे पुरस्कारां नाल उसनू सन्मानित किया गया। सनमुख सिंह आजाद ने गीत लिख के भावें बहुत नाम कमाया पर उहदा अंतला समा कोई बहुता वधिया नहीं रहा। उसनू शराब पीण दी भैड़ी आदत सी। जे कोई चार पैसे उन्हें दे भी दिंदा तो शराब पी के पैसे उजाड़ दिंदा। ये शराब ने उसके पल्ले कख ना छड्या। वह मौजी बंदा सी, बहुत पैसे तो ना कमाया पर अंतले समय उसनू ठोकरां ही खानियां पईयां। उसने कई देशों का सफ़र किया। भारत के वख वख राज्यां च कई कारोबार किए। मुंबई संघर्ष वाले दिन वेखे। मीना कुमारी के सैट से मजदूरी की नौकरी भी की पर अंतले कोई साल उससे बहुत माड़े लंघे। उसकी घरवाली भी उसनू कल्ला छड़ के चली गई। वह जदों स्टेशन ते जांदा सी जां कदे स्टेशन ते कोई साजी कलाकार तो उसका यार बेली मिलता सी ते पुछदे दसदा सी कि मैं तो इत्थे तुहाडी भाभी की उड़ीक कर रहा। आखिरी समय लुधियाने विच घर विच कल्ला रहिंदा सी जो बहुत छोटा सी। बिल ना भरन करके बिजली वाले उसके घर का कनैक्शन भी कट गए। फिर एक रात जदों वह दीवा बाल के सुत्ता पिया सी तां शराब ज़्यादा पीती होण कारण अग लगन नाल उसका शरीर झुलस गया। उसका भतीजा उसनू रघुनाथ हस्पताल विच इलाज लई लै गया। इस तों बाद वह अपने भरा दे घर रहण लगा। उसकी हालत भावें आखिरी समय बहुत खराब हो गई सी पर उसने शराब पीनी बंद ना की। कुछ महीने वह मौत नाल लड़ाई लड़ता रहा पर उसके लिखे गीत गा के मशहूर होने वाले किसी भी कलाकार ने अंतले समय उसकी बात नहीं पूछी। अंत गरीबी नाल संघर्ष करता होया ये मशहूर गीतकार 22 सितंबर 2009 नूं अखां मीच गया। तो यह सी शमशेर सिंह सोही हुणा दा एक लेख। अगला लेख जो तुहाडे नाल सांझा कर रहा वो स्वर्ण सिंह टहणा दा है। स्वर्ण सिंह टहणा लिखते हैं कि सनमुख सिंह आजाद के गीतों का हर पंजाबी ने रज के आनंद माणिया। वड्डे वड्डे गायकों ने उसके गीत गा के माण महसूस किया पर मंदी का आर्थिकता झंबिया वह सारी उम्र सुके पत्ते वाग कंबदा रहा। उसके अंतले साल किहो जे सन इस गल का पता लुधियाने की संगीत मंडी में जाके किसी तो ही पूछा जा सकता है। उसके जनूनी प्रशंसक उसनू कौड़ा घुट लई 150 दे छड़दे सन। रोटी टोको बाहरों खा लैंदा सी पर ड्रामेबाज शुभ चिंतक उसनू देखदा ही मोड़ कट जाते सन। अखे इहदा तां काम ही मंगना रह गया है, परसों तो 20 रुपए दिते सन। वख-वख गायकों की आवाज़ च सनमुख सिंह आजाद के गीत सुनदिया मन नू अवला जिहा सुरूर जरूर मिलता है पर यह सुरूर उदों गायब हो जाता है जदों उसके जिंदगी नामे वल तकीदा है। मौत तो 1.5 साल पहला मानसिक परेशानी के चलदिया आजाद ने खुद नू साड़ लिया सी। दवाई जोगी उस कोल पैसे नहीं सन। उसका मूँह पट्टिया नाल भरया होया सी ते लुधियाने दे एक हाल च देव तरीके एप्रीसीएशन सोसाइटी यूके ने एक समागम रचा के जिथे देव तरीके वाला ते इंदू शरीर सम्मान किया सी उत्थे सनमुख सिंह आजाद नूं भी 10,000 रुपया इलाज लई दिता सी। सनमुख का पहला गीत 16 साल की उम्र में स्रोतियां सनमुख होया सी ते उसे गीत तो पता लग गया सी कि वह भविष्य किड्डा वड्डा गीतकार बनेगा पर वह वड्डा होया भी अद्धी जिंदगी छोटे आगे हाथ अड़ता रहा। उसका पहला गीत नूरजहां ने गाया तो उस तो बाद उसकी गीतकारी का इन्ना शानदार सफर शुरू होया कि वड्डे तो वड्डा फनकार ने उसके गीतों को गाने लई माण हासिल करता रहा। सनमुख सिंह पढ़िया ना मात्र सी
दूजी क्लास विच उसकी ब्रेक लग गई सी। गीत लिखन दी चेटक उसनू अजिही लगी कि किसे इसे करके उसने पछाण बनाई, फिर इसे करके उस दीआं आदतां विगड़ियां, इसे करके वह गुरबत का सेक ना सहारदे अंतले वेले दुख भोगदा रहा। नुसरत फतेह अली खां, गुलाम अली खां, लता मंगेशकर, नूरजहां, रेशमा, सुरिंदर कौर, प्रकाश कौर, जगमोहन कौर, आसा सिंह मस्ताना, नरेंद्र बीबा, जगत सिंह जग्गा, अमर सिंह चमकीला तो लैके नवे पोश के अनंत गायकों ने आजाद के गीत गाए। आजाद जदों मस्ती च आउंदा तां खुद ही दस दिंदा सी, बड़ा पैसा कमाया मैं, बड़े मुल्कां दी सैर कीती, भारत का कोना कोना गाह मारिया, बड़े काम कर कर देखे, बड़ी रियलिटी आई, पर मैं पैसे की पूरा कदर ना कीती। जिन्ने पैसे मेरे को आउंदे उस दे नालों वध खर्चा करके पूरा ढिल ना वरतदा। मैं शराब च बड़े पैसे पट्टे, हुण सौरा कोई नहीं पिलाउंदा, सारे दूरों भजदे ने मेथों। सनमुख सिंह आजाद उर्फ मोखे शाह दिल का माड़ा नहीं सी, उसकी तकदीर ही अजिही सी कि इन्ना ना होने के बावजूद उसकी किस्मत च ठेडे लिखे सन। इहो जी तकदीर पिछे वड्डा कारण वह अपना भी समझदा सी। वह मौजी बंदा सी, दुनिया की परवाह ना करन वाला, सब नूं किच समझण वाला। उद खुद क्या करदा सी कि सारी उम्र अवारगर्दी कीती है मैं, हुणी अवारा ही हाँ मैं। किन्ने वड्डे वड्डे लोगों नाल बहनी उठनी हुंदी सी मेरी, जिथे मैं हूं इत्थे आके भी मन हौला कदे नहीं कीता। HMV कंपनी ने सनमुख सिंह आजाद नूं लम्मा समा रॉयल्टी दित्ती। उसने जिंदगी दे खूब नज़ारे लाए, यार बेली उसके दुआले झुंड बना के बैठी रहिंदे, वह उन्हां नूं गीत सुणाउंदा, पिक्चरां करदा ते हासा खिलारदा। जगदेव सिंह जसोवाल, हाकम बख्तीवाला ते कई होरना ने उसकी बनती सर की मदद की, पर जिनी मदद मिलती उसने उसकी शराब पी ली, जेबों सदा वेला ते गलां तो सदा ताजा तरीन मिलता। सनमुख सिंह आजाद हुण भावें साडे विच नहीं है, पर उस नाल जुड़ियां यादां साडी झोली विच पईआं होईआं ने। उसके गुणा नूं इक अहुदा गाउण अगे घटा के नहीं देखा जा सकता। जिन्हां ने उसकी इस करके मदद नहीं की कि इहदा शराबी कबाबी है, उन्हें कदे ये क्यों नहीं सोचा कि कमाल का गीतकार, मंच संचालक, भंगड़ची ते होर गुणा का मालिक भी रहा है। सब तो वह दुख इस गल का होया कि साडियां सरकारां कलावान लोगों लिए कुछ नहीं सोचदियां करदियां। सनमुख सिंह आजाद के गीतों की गल करिए, अखियां नुसरत फतेह अली खां, मेरे दिल का महरम चाकनी गुलाम अली, तू तो सौंगी गूढ़ी नींदे लता मंगेशकर, दिल टुटिया खबर ना होई शौकत अली, हायो रब्बा नहीं लगता दिल मेरा रेशमा, गुड्डी वांग अज तेनू सजना आफशा दे जगमोहन कौर, तूंबा वजदना तार बिना जगमोहन कौर, कंघी वाहवां तां दुखण मेरे वाल नी माए सुरिंदर कौर, वे थानेदारा दो मंजियां दी थां नरेंद्र बीबा। गीतां ने उसदे अंतरराष्ट्रीय गीतकार बनाया। उसदे होर गीत नरेंद्र बीबा, तरसेम सिंह हथ दिखा लो, जगमोहन कौर मेले आईआं दो जट्टियां, गुरचरण पोली भाभी तेनू लै जाऊं, नूरजहां की आवाज़ च टालियां ने टाण चीक दे, पेंग टुट गई हलारा खा के, जनाब शौकत अली साहब दे गीत दिल टुटिया खबर ना होई ते लगियां दे ढोल वज गए, तुसानू माण वतना दा असी हां तेरे यार परदेसी अतुल्ला खां की आवाज़ च, आलम लहार की आवाज़ अखियां बोल पियां, लता मंगेशवर की आवाज़ च तू तां सौंगी गूढ़ी नींदे, पंडित की आवाज नहीं मैं सहरे जाना अड़ियो भावें चल के जाए थाना, जदों गिद्धे च ननान भाभी नचिया ते गिट गिट बह गई धरती, नरेंद्र कौर ते प्रकाश कौर की आवाज च सुरमा पंज रत्तियां डबल डाक विच आया, जसपिंदर नरूला ते मोहनी नरूला, बक्की रो रो पौंदी वैन जगत सिंह जग्गा, की सज्जना संघ नैन लड़े वैरी घोलियां वांग सड़े डोली गलेरिया, जे मैं हुंदी फनियर सपनी तेरा राह रोकदी सुखी बराड़, हाए दबूका पै गया सुरिंदर शिंदा, आशक दा जनाजा चलिया मनमोहन वारस, मेरी अखां चों हंजू किरदे हंसराज हंस, एक तेरा ए सवाल सतिंदर बिट्टी ते परमिंदर सौ संधु, डेमू लड़िया कुलदीप पारस, नचदी पंजेबां पाके अंग्रेज अली, झांजर ना छनकार नी कुड़िए तू अंग्रेजन बूटी मैं फुल गुलाब दा मनजीत रूप वालिया, सुन सियालां दी शुक्रिए सरदूल सिकंदर, लौंग मंगाया नहीं मैं सहीओ कश्मीर तो मेनू परशोत्तम, जी करदा इस दुनिया नूं हस के ठोकर मारदिया मुहम्मद रफ़ी, चन माइया वे ढोल माइया,
एक बारी हस के तां बोल नुसरत फतेह अली खान। गल की पंजाब दा कोई नामवर कलाकार अजिहा नहीं जिसने सनमुख सिंह आजाद के गीत ना गाए होण। तां इह सी गीतकार सनमुख सिंह आजाद जिसने सैकड़े गीत लिखे ते बहुत ही नामवर कलाकारां ने गाए पर फिर भी गुमनाम रहा। उस कोल पैसा बहुत आया, पैसा उसने बहुत कमाया पर उस तो वध उजाड़ भी दिता ते आपले अंतम समय गरीबी नाल जूझदा मरिया। तुहानू साडी अज दी वीडियो किस तरह की लगी कमेंट करके जरूर दसना। एवें दीआं होर वीडियो देखण दे लई चैनल नूं सबसक्राइब जरूर करो। आप जी का बहुत बहुत धन्यवाद।